रॉकिंग रेनेटस, मैं उमेश चंद्रवार, मध्य प्रदेश बालाघाट से। और आज आपके सामने एक बहुत ही बेहतरीन और एक शानदार रिजल्ट रेनेटस नोवा का लेकर के मैं हाजिर हूँ और मैं अभी हूँ बालाघाट में। तो आइए जानते हैं कि क्या रिजल्ट मिला है और कितने दिनों में मिला है। तो सर जी, आप कहाँ से हैं? मैं बालाघाट का निवासी हूँ। अच्छा अच्छा, मेरा नाम अनुज जार है जी। तो आपने ये रेनेटस को क्यों लिया था और कैसे इसको खाना स्टार्ट किया और आपको क्या क्या परेशानियां थी और कितने दिन में आपको फायदा मिला है, आप पूरे साथियों को बताइए। और ये पूरा देश आपको देखने वाला है, आप अपने बारे में थोड़ा सही जानकारी बताइए। ये रेनेटोस नोवा जो दवाई है, इसका मुझे जानकारी लगी, पास में लाओ थोड़ा। जानकारी लगी किसी माध्यम से इस दवा के बारे में जी। तो मैंने इसको यूज किया और इसका रिजल्ट बहुत अच्छा निकला। मेरी जो परेशानी थी जी, यहाँ तक कि मैं जब सोता था तो ये मेरी पसलियों में पूरा दर्द, ये पसलियों में पूरा दर्द, रेनेटोस खाने से मुझे रिलीफ मिला और आराम मिला। और खांसी भी बहुत आती थी, जिससे कि ये रेनेटोस से ही मेरा सब कुछ आराम पड़ा। रेनेटोस खाने से एक फायदा और हुआ, मुझे चक्कर आते थे, कमजोरी बहुत थी और दुर्बलता बहुत थी। तो उससे दुर्बलता भी मेरी दूर हुई और थोड़ा आज मैं तंदुरुस्त हूँ। थोड़ी यानी मोटापा आ गया, चेहरे में रौनक आ गई और बहुत अच्छा यानी इससे मुझे बेनिफिट हुआ, फायदा मिला। और सुनने मिला था कि आप ड्रिंक भी बहुत करते थे, तो उसमें भी आपको लाभ मिला है? हाँ जी। मैं एक्चुअली क्या है, ये 5-6 साल 8 साल से मैं ड्रिंक बहुत करता था। यानी शाम हुई और मुझे ड्रिंक की याद आ जाती थी, मैं उस ओर दौड़ पाता था। बस भट्टी में दिखता था, कहीं ढाबे में दिखता था, यानी ऐसी मेरी आदत थी। रेनेटोस खाने से मुझे एक और चीज का फायदा हुआ, ये ड्रिंक करना मेरा बंद हो गया। और ड्रिंक जब भी आने मैं उस ओर दौड़ता था, याद जरूर आती थी, लेकिन जब उस चीज को मैं ग्रहण करता था तो मुझे टोटल वोमिटिंग होती थी। इस चीज से मुझे रेनेटोस से ये ड्रिंक भी मेरी छूट गई और आज मैं तंदुरुस्त हूँ और अच्छा हूँ और मुझे चक्कर आना बंद हो गया है। और ब्लड मेरा यानी करीब 900 ग्राम था, वो आज मैंने यानी कल यानी 2-3 दिन पहले ब्लड चेक करवाया तो आज 11 ग्राम मेरे शरीर में ब्लड है और मेरा ब्लड सर्कुलेशन भी अच्छा चल रहा है। नसें मेरी यानी जो ऐसी ये नसें जो दिखती है, ये नसें मेरी पूरी बैठ गई थी। आज देखो नसें जो है पूरी मेरी तर आ गई, यानी नसें पूरी आ गई, यानी ब्लड सर्कुलेशन ऊपर दिखना शुरू हो गई है, ऊपर दिखना शुरू हो गई, ब्लड सर्कुलेशन सही हो गया। नहीं तो मुझे ऐसा लगता था कि मेरा शरीर है कि नहीं। इस रेनेटोस ने खा के मुझे बहुत अच्छा यानी मिला, रिलीफ मिला। बहुत बहुत धन्यवाद। तो आप जैसे जो लोग रेनेटस को भी यूज नहीं कर रहे हैं या यूज करना शुरू किए, तो आप उनको क्या बोलना चाहेंगे और आपको कितने डब्बे में इसका आराम मिला है? तो पास में ला लो, सिंगल इनको भी दिखाओगे चल जाएगा पर ऐसा। इस रेनेटोस मैंने 3 डब्बी खाया हुआ है और इसकी जानकारी तो मैं चाहता हूँ ये रेनेटोस जो भी खाएगा उसकी बीमारी तो दूर होगी, वो तंदुरुस्त भी होगा और ताकतवर भी बनेगा और उसका ब्लड भी बनेगा। मैं यही चाहूंगा कि रेनेटोस को यूज करे और अपनी बीमारी को दूर करे। जी, उसका एक बार नाम डब्बा घुमा कर दिखा दीजिए। ये रेनेटोस है। चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। दवा से बहुत मुझे रिलीफ मिला और मैं यही चाहूंगा कि इस रेनेटोस का हर कोई उपयोग करे। ठीक, थैंक यू, बहुत बहुत धन्यवाद सर जी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद। रॉकिंग रेनेटस, एक बार रॉकिंग रेनेटस बोल दीजिए। रॉकिंग रेनेटोस। थैंक यू।